Hello everyone, I hope you all must be having a good time, and this is me Gaurav from Ved Science Foundation, and I welcome you all to this beautiful session of Ved Science Foundation. Now you can hit the bell icon for the regular update, and also you can subscribe to our channel. So yes, today we shall be discussing the most important questions with respect to NTSC stage 1 and stage 2 for the chapter Nationalism in India. Although we have completed this chapter in 4 parts, and for the more information you can just see this chapter, and also you can subscribe to this channel. So we shall be discussing most important questions. So Khushi Agarwal is online, and very good evening to you, Ms. Khushi Agarwal. It's really great to see you here, and so today let's discuss the most important questions which is actually asked in this examination. And believe me, if you study or if you see this video, you don't have to go somewhere else for the questions and all. I think it would be sufficient enough if you watch this video. So Divya Sankla is also online. Yes, oh okay. Very good evening to you students. So I'm really glad to see you here. So let's start this quiz. So this is gonna be a very interesting set. Now, so question number one states, consider the following with respect to nationalism in India. अब हमको nationalism के respect में सही statements को पहचानना है, ठीक है? The growth of modern nationalism is not connected to the anti-colonial movement. People began discovering their unity in the process of their struggle with colonialism. Each class and group felt the effects of colonialism identical. Now, so can you please answer this question? It is somewhat a tricky question. You just need to read the question very carefully. So meticulously you just read the question and you would be getting the answer very easily. So with your permission, I think I shall proceed. See, statement one says the growth of modern nationalism is not connected to the anti-colonial movement. It is absolutely wrong statement. Basically, the growth of modern nationalism is connected, ठीक है? Is actually connected. तो यहाँ पर not नहीं आएगा, यहाँ पर not नहीं आएगा, ठीक है? Not नहीं आएगा, alright? So it is actually connected to the anti-colonial movement, and people began discovering their unity in the process of the struggle with colonialism. Yes, this statement is absolutely true. This is wrong. Now each class and group felt the effects of colonialism identical. Now this is what identical. So Amit Chauhan, oh very nice, Amit Chauhan, I welcome you to this wonderful session. So he says option C, 2 and 3. Amit Chauhan, no, this is not the right option. This is not the right option. See, each class and group felt that the effects of colonialism identical. All right, no, that was different. For each class, colonialism meant a different strand. For each class, for each group, there was the different notion of colonialism. The effect of colonialism was different for each class, so it is not identical. All right, it is not identical. So the correct option I would say it is B. All right, तो identical यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ पर different होगा, ठीक है? और यहाँ पर not नहीं होगा. Is connected to anti-colonial movement. उन्हीं की वजह से तो nationalism की feeling आई, ठीक है? So very good. That was a great attempt by you, Mr. Amit. I am really glad to see you here. So ठीक है, ये clear है. देखिए ऐसे चौंकाने वाले questions आते हैं NTSC में. चलिए आगे बढ़ते हैं. Which of the following statements with respect to World War First is are not correct? अब आपने सबसे पहले क्वेश्चन में क्या ध्यान रखना है? आपने क्वेश्चन में सबसे पहले इस चीज का ध्यान रखना है. यहां पर बोला जा रहा है not, ठीक है?
हमें क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है। यहां पर बोला जा रहा है नॉट, तो वर्ल्ड वॉर के संबंध में ये स्टेटमेंट्स, कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है, कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है वर्ल्ड वॉर के संबंध में। द वॉर क्रिएटेड अ न्यू सोशल एंड पॉलिटिकल सिचुएशन। अब देखिए एनसीईआरटी में अगर आप पढ़ेंगे, एनसीईआरटी में एनी केसेस बिफोर, आई मीन जस्ट बिफोर आंसरिंग दिस क्वेश्चन, सो एनी केसेस ओके, meanwhile you attempt this question, I would like to just explain you what exactly it was. See, the war created a new social and political situation. अब यहाँ पर social नहीं आएगा बेटा, यहाँ पर social की जगह यहाँ पर economic आएगा, ठीक है, economic. Actually, I'm writing with my hand, so please bear me with my handwriting. So that is economic. So द वॉर क्रिएटेड, अब किस वॉर की बात हो रही है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की बात हो रही है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब स्टार्ट हुआ था, 1914 से लेकर 1918 तक चला, ठीक है, ये था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। तो आपको ये टाइमलाइन एक तो याद रखनी है, ऑलराइट, एंड इट लेड टू अ ह्यूज इंक्रीज इन बजट एक्सपेंडिचर विच वॉज फाइनेंस्ड बाय वॉर लोन्स एंड इंक्रीज इन टैक्सेस। अब यहां पर देखिए क्या बोल रहा है, बजट एक्सपेंडिचर के बारे में बोल रहा है, मगर बजट नहीं था वहां पर, वहां पर क्या था, डिफेंस, ठीक है, डिफेंस एक्सपेंडिचर, आपको यह याद रखना है, इट वॉज डिफेंस एक्सपेंडिचर, और बजट नहीं है बच्चों वहां पर, आपको याद रखना है। थ्रू द वॉर ईयर्स प्राइसेस इंक्रीज्ड डबलिंग बिटवीन 1913 एंड 1914। तो 1913 एंड 1914, देखिए ये जो ईयर आप देख रहे हैं ये 1914, अमित चौहान बोल रहे हैं कि ऑप्शन सी, अमित चौहान बोल रहे हैं ऑप्शन सी, एक्चुअली अमित दिस इज नॉट द करेक्ट ऑप्शन, नो इश्यूज, फाइन, यू आर अटेम्प्टिंग द क्वेश्चन, एटलीस्ट आई एम वेरी प्राउड ऑफ यू, तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। एक्चुअली इसका आंसर है ऑप्शन डी। अब इसमें पूछा गया कि कौन से स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, जब वर्ल्ड वॉर फर्स्ट स्टार्ट हुआ था वो कब तक चला था, 1918 तक चला था, तो वॉर के दौरान प्राइसेस इंक्रीज हुए, तो प्राइसेस इंक्रीज किस ईयर के बीच में होने चाहिए, 1914 से लेकर 1918 तक। अगर आपको वॉर की टाइमलाइन पता है तब आप इसका जवाब आराम से दे सकते हैं, ठीक है। तो तीनों ही स्टेटमेंट ठीक नहीं है, पहली स्टेटमेंट में इकोनॉमिक आएगा, द वॉर क्रिएटेड न्यू इकोनॉमिक सिचुएशन, ठीक है, कंट्री की अर्थव्यवस्था, लोगों की जो लिविंग कंडीशन थी एंड सो ऑन, वो काफी खराब हो चुकी थी, और डिफेंस एक्सपेंडिचर को फाइनेंस करने के लिए, बजट एक्सपेंडिचर नहीं था, डिफेंस एक्सपेंडिचर, क्योंकि वॉर था ना, तो वॉर में तो डिफेंस ही आएगा, एंड वॉर के दौरान कौन कौन से प्राइजेस, ठीक है, एक्चुअली फूड प्राइजेस इंक्रीज, ठीक है, कौन से टाइमलाइन के बीच में, 1914 टू 1918, बहुत सिंपल है, ऑलराइट। तो ऐसे ट्रिकी क्वेश्चन आते हैं एनटीएससी में, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। देन एडिशनल इंफॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के रिगार्डिंग। अमित चौहान, नो नीड टू से सॉरी, यू आर एब्सोल्युटली वेलकम फॉर दिस, ऑलराइट। सो एडिशनल इंफॉर्मेशन, 1918 से 1919 और 1920 से 1921 के बीच में क्रॉप्स फेल्ड इन मेनी पार्ट्स ऑफ इंडिया। पहली चीज भाई, फेल तो होने थे, देर वर फोर्स रिक्रूटमेंट फ्रॉम विलेज एरियाज, ठीक है, यानी कि ब्रिटिशर्स ने फोर्स रिक्रूटमेंट किया विलेजेस में, ठीक है, वॉर को सपोर्ट करने के लिए। देन रिजल्टिंग इन अक्यूट शॉर्टेजेस ऑफ फूड, तो ऑफकोर्स की बात है, जाहिर सी बात है, क्रॉप फेल होगा, फूड की शॉर्टेज बढ़ेगी, और उसके दौरान क्या हुआ, इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक, तो लार्ज स्केल पर बीमारियां हुई, भुखमरी बढ़ी, और सेंसस 1921 के हिसाब से 12 टू 13 मिलियन पीपल पेरिश्ड एज अ रिजल्ट ऑफ फेमाइंस एंड द एपिडेमिक। तो यानी कि 12 टू 13 मिलियन पीपल, आप अंदाजा लगा सकते हैं इस फिगर का, एज अ रिजल्ट ऑफ फेमाइन एंड एपिडेमिक, ऑलराइट। देन फोर्स रिक्रूटमेंट मींस अ प्रोसेस बाय विच Indians were forced by the Britishers to finance British army. The Indian princes had to supply soldiers to fight for the British.
The colonial state forced people in rural areas to join the army, ya fir none of the above. Now this is a very simple question. You can easily, you know, answer this question. So forced recruitment, they are talking about the forced recruitment, and this was the first it has been given in the first paragraph itself. All right, it has been given in the first paragraph itself. Okay, so Indians were forced by the British to finance British army. So any cases? Okay, so let me answer this question. The colonial state forced people, अगर आपको मान लीजिए आपने ये पढ़ा भी नहीं हुआ है, तो ये जो वर्ड फोर्स लिखा है उससे भी अंदाजा आप लगा सकते हैं. ठीक है, इसी को स्मार्ट गेसवर्क बोलते हैं, इसी को इंटेलिजेंट गेसवर्क बोलते हैं. सो द कलोनियल स्टेट फोर्स पीपल इन रूरल एरियाज टू ज्वाइन द आर्मी. ठीक है, एक तो ये था, यही था एग्जैक्टली. ऑलराइट, सो ओम प्रकाश यादव सेज इट इज ए, एक्चुअली नॉट ओम प्रकाश यादव, टू फिनेंस ब्रिटिश आर्मी का तो कोई पर्पस ही नहीं था. फिनेंस का तो कुछ पर्पस ये था ही नहीं. ठीक है, पर्पस क्या था कि इंडियंस को वॉर में शामिल किया जाए, उनकी मदद ली जाए ताकि वॉर जीता जा सके, ये पर्पस था. ऑलराइट, तो आगे बढ़ते हैं. विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट ट्रू अबाउट द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ सत्याग्रह. अब बेटा यहां पर एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट दोबारा से आ गया है, नॉट ट्रू. हमें क्या पता करना है, नॉट ट्रू. ठीक है, अब इसमें से कौन सा ट्रू नहीं है. नाउ एम्फेसिस ऑन द पावर ऑफ ट्रुथ, एम्फेसिस ऑन द नीड टू रिस्ट्रेन वन सेल्फ, एम्फेसिस ऑन नॉन वायलेंस, या एम्फेसिस ऑन इंड्यूरिंग द ब्रिटिश डोमिनेंस. So you are requested to attempt this question as soon as possible. Which one of the following statements is not true about the basic concept of satyagraha? Please. So yes, I am waiting for this question to be answered. See, please read the question. Read the question carefully. It is only asking about you, the satyagraha. ठीक है, देखिए truth तो था ही, सच्चाई के लिए लड़ाई करनी है हमने, ये तो था ही. ठीक है, emphasis on the need to restrain oneself, यानी कि हमने non-violence और अपने आप को, emphasis on the need to restrain oneself, then emphasis on non-violence तो था ही. A और C तो नहीं होगा. ठीक है, A और C तो नहीं होगा. Emphasis on enduring the British dominance. तो आप सीधा साधा जवाब इसमें यह दे सकते हैं, emphasis. Yes, Amit, you are absolutely right. Emphasis on the need to restrain oneself. अपने आप को ऐसे किसी तरीके से रोकना नहीं है. ठीक है, हमने ब्रिटिशर्स के अंडर नहीं रहना है, हमें ब्रिटिशर्स की बात नहीं माननी है. ठीक है, हमें बस सच्चाई के रास्ते पे चलना है. So Amit, you are absolutely correct. Okay, so the answer is B. Now let us move on to the next question. So you can see this additional information. The idea of satyagraha emphasized the power of truth and the need to search for truth. So सबसे पहली बात यहाँ पर क्या आ गई, truth, सच्चाई के लिए लड़ाई. Okay, then it suggested that if the cause was true, if the struggle was against injustice, then there is no need of physical force. यानी कि हाथों के बल का प्रयोग ना करें, उसकी आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है. अगर आपका कॉज सच है, अगर आप किसी इनजस्टिस के खिलाफ लड़ाई कर रहे हैं, तो there is no need of physical force. Without seeking vengeance or being aggressive, यानी कि बदले की भावना ना रखते हुए सत्याग्रही को क्या फॉलो करना है, नॉन वायलेंस. ठीक है, और ये कैसे हो सकता है, यू जस्ट हैव टू अपील द कंसाइंस ऑफ द ऑप्रेसर, कंसाइंस ऑफ द ऑप्रेसर. ठीक है, ऑप्रेसर यानी कि आपको सिर्फ उसके अंतरात्मा में उसको ये बात याद दिलानी है कि आप हमारे को सिर्फ और सिर्फ इनजस्टिस, हमारे साथ सिर्फ इनजस्टिस कर रहे हैं. अगर
आपने ऑप्रेसर की कंसाइंस को जगा दिया, आपने अगर अपील कर दिया उसकी कंसाइंस को कि आप गलत है, तो उससे बड़ी बात हो ही नहीं सकती। एंड पीपल इंक्लूडिंग द ऑप्रेसर हैड टू बी पर्सुएडेड टू सी द ट्रूथ इंस्टेड ऑफ बीइंग फोर्स टू एक्सेप्ट द ट्रूथ। यानी कि आपको फोर्स नहीं करना है किसी को, ठीक है, आपको फोर्स नहीं करना है, आपको क्या करना है, आपको पर्सुएड करना है। एंड बाय द स्ट्रगल ट्रूथ वॉज बाउंड टू अल्टीमेटली ट्रायम। और ये स्ट्रगल अगर आपका कॉन्टिन्यू रहा तो अंत में आपकी जीत ही होगी। एंड महात्मा गांधी बिलीव्ड दैट दिस धर्म ऑफ नॉन वायलेंस कुड यूनाइट ऑल इंडियंस। ऑलराइट, सो दिस इज द एडिशनल इंफॉर्मेशन। नाउ क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट वर द इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट व्हेन महात्मा गांधी लेड द वर्कर्स इन साउथ अफ्रीका। ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है। एक्चुअली महात्मा गांधी ने साउथ अफ्रीका में सत्याग्रह मूवमेंट स्टार्ट किया था, ठीक है, और वो जो मूवमेंट था वो किसके अगेंस्ट था, वो था रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट। और ये फैक्चुअल क्वेश्चन है आपको, ठीक है, एक्चुअली ये एनसीईआरटी में दे नहीं रखा है, तो सिंपल सा अगर मैं इसका जवाब बताऊं तो इसका जवाब आप यहीं से देख लेना, ठीक है, इसका जवाब है ऑप्शन ए, न्यू कैसल टू ट्रांसवाल इज द ऑप्शन। ऑलराइट, महात्मा गांधी ने कहां से मूवमेंट स्टार्ट किया था साउथ अफ्रीका में, कहां तक किया था, न्यू कैसल टू ट्रांसवाल अगेंस्ट द रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है। देन मैच द फॉलोइंग, अब आपको ये मैच करना है, ठीक है। अब ऐसे क्वेश्चन एनटीएससी में जरूर पूछे जाते हैं, और हर साल आपको एक ना एक तो मैच द फॉलोइंग में से आ जाएगा। और ये जितने भी, जब महात्मा गांधी इंडिया में आए, ठीक है, महात्मा गांधी इंडिया में कब आए, महात्मा गांधी इंडिया में 1915 में आए, ये आपको याद रखना है, ठीक है, इंडिया में 1915 में आए महात्मा गांधी जी। अब ये चार ऑप्शन दे रखा है और उसके सामने आंसर दे रखे हैं, तो आपको ये पहचानना है। सत्याग्रह ऑफ प्लांटेशन वर्कर्स, पीजन सत्याग्रह, मिल वर्कर्स स्ट्राइक, नो टैक्स कैंपेन। देखिए, सबसे पहले आपको ये भी एक फैक्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें फैक्ट है और कुछ नहीं है, कुछ कॉन्सेप्ट नहीं है, बस फैक्ट है इसमें। अब सबसे पहली बात आपको ये ध्यान में रखनी है, कॉटन मिल वर्कर्स अहमदाबाद जो कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, ठीक है, मिल वर्कर, मिल में टेक्सटाइल की प्रोडक्शन होता था और टेक्सटाइल एक कॉटन, जो कॉटन है वो एक टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में लाई करता है, तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो अहमदाबाद में बहुत फेमस है। ऑलराइट, तो डायरेक्टली यू कैन स्ट्राइक इट आउट दैट ऑप्शन 3 गिव्स वे टू ऑप्शन डी। सो मिल वर्कर स्ट्राइक दैट इज अहमदाबाद, तो 3 का तो डी होना ही है। अब यहां पर कौन सा ऑप्शन है जिसमें डी नहीं है 3 में, फर्स्ट वाला ऑप्शन, तो इसको एलिमिनेट कर दो। तो जो ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है इनको एलिमिनेशन राउंड भी बोलते हैं, ठीक है। अब बहुत ही सिंपल है, ठीक है, 1 का क्या होगा, 1 का सीधा साधा होगा आपका सी, सत्याग्रह प्लांटेशन वर्कर्स सी, ठीक है। अब 1 का सी है तो यानी कि हम कौन सा ऑप्शन डिलीट कर देंगे, हम ये भी डिलीट कर देंगे और ये भी डिलीट कर देंगे। जब हमें पता चल गया कि 1 का सी है, हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है, तो सीधा साधा ऑप्शन बी आ गया, ठीक है। 3 का क्या हो जाएगा, मैंने आपको बता दिया। 4 का क्या हो जाएगा, 4th का हो जाएगा बी। ऑलराइट, यस अमित, यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट, अमित चौहान इज लीडिंग द प्रोसेशन, सो ही इज एब्सोल्युटली करेक्ट, यस, फैंटास्टिक, वंडरफुल अमित, यू आर गोइंग वेल। एंड पीजन सत्याग्रह जो कि खेड़ा। ऑलराइट, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, स्टेज 1 और स्टेज 2 में भी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी लॉन्च द चंपारण मूवमेंट टू एक्सपेल द ब्रिटिश लैंड ओनर, ओके, गेट लैंड रिफॉर्म इंट्रोड्यूस्ड, प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ इंडियन फार्मर, या फिर प्रोटेक्ट द इंडियन पीजेंट अगेंस्ट ऑप्रेसिव प्लांटेशन सिस्टम। अब आपको ये बताना है, महात्मा गांधी जी ने जो चंपारण मूवमेंट था उसके लिए, उसका जो कॉज था वो इनमें से कौन सा कॉज है। सो यस, आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर नाउ, एंड दिस इज द सिंपलेस्ट क्वेश्चन टिल नाउ।
सो यस आप जवाब दे सकते हैं। तो चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपको टिक करना है, प्रोटेक्ट द इंडियन पीजन अगेंस्ट ऑपरेसिव प्लांटेशन सिस्टम, प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ इंडियन फार्मर, गेट लैंड रिफॉर्म इंट्रोड्यूस, एक्सपेल द ब्रिटिश लैंड ओनर। सो द करेक्ट आंसर इज प्रोटेक्ट द इंडियन पीजन अगेंस्ट द ऑपरेसिव प्लांटेशन सिस्टम। दिस वॉज द करेक्ट आंसर, जो इंडिगो प्लांटेशन था ना, इट वॉज दैट। ऑलराइट, नाउ व्हाट सत्याग्रह मेंट टू महात्मा गांधी। महात्मा गांधी के हिसाब से, अकॉर्डिंग टू महात्मा गांधी, व्हाट वॉज सत्याग्रह, वेदर इट वॉज अ वायलेंट रेजिस्टेंस, अ पैसिव रेजिस्टेंस, नो रेजिस्टेंस या फिर एक्टिव रेजिस्टेंस। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एनटीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से। तो महात्मा गांधी जी के हिसाब से ये जो रेजिस्टेंस था, ये कौन सा रेजिस्टेंस था? नन अदर देन द करेक्ट ऑप्शन इज एक्टिव रेजिस्टेंस, इट वॉज द एक्टिव रेजिस्टेंस। ओके, देन एडिशनल इंफॉर्मेशन, महात्मा गांधी जी ने सत्याग्रह के ऊपर क्या बोला? देखिए बॉक्स में इंफॉर्मेशन दे रखी है, इट इज सेड ऑफ पैसिव रेजिस्टेंस दैट इट इज द वेपन ऑफ द वीक बट द पावर विच इज द सब्जेक्ट ऑफ दिस आर्टिकल कैन बी यूज ओनली बाय द स्ट्रॉन्ग। कौन कहता है कि ये पैसिव रेजिस्टेंस है और कौन कहता है कि ये जो वेपन है इट इज द वेपन ऑफ वीक? नो, इट इज नॉट द वेपन ऑफ वीक। ये वही लोग इस्तेमाल कर सकते हैं जिनके पास पावर है, जो बहुत स्ट्रॉन्ग है, जो बहुत शक्तिशाली है, ठीक है, जो मेंटली स्ट्रांग है। फिजिकल स्ट्रांग होने की जरूरत नहीं है, यहां पर फिजिकल पावर के बारे में बात नहीं की जा रही है। सो दिस पावर इज नॉट पैसिव रेजिस्टेंस, इनडीड इट कॉल्स फॉर इंटेंस एक्टिविटी एंड द मूवमेंट इन साउथ अफ्रीका वॉज नॉट पैसिव बट एक्टिव। तो कहने का मतलब यह है कि जो क्वेश्चन हमने पीछे पढ़ा है, दिस वॉज एन एक्टिव रेजिस्टेंस। ऑलराइट, सो सत्याग्रह, ये जो मैंने येलो कलर से हाईलाइट किया है, आपको इसी पे ध्यान देना है। जो सत्याग्रह था, फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज नॉट अ फिजिकल फोर्स, इट वॉज it was an active resistance, and a satyagrahi does not inflict pain on the adversary, he does not seek his destruction. In the use of satyagraha there is no ill will whatever, yani ki aapko badla nahi lena hai kisi bhi cheez ka, tune mere sath aisa kiya to main bhi tere sath waisa hi karunga, no, there is no ill will whatsoever, no ill will. Then satyagrahi has a pure soul force, ऑलराइट, एंड ट्रूथ इज द वेरी सब्सटेंस ऑफ द सोल। तो सच्चाई, ठीक है, सत्य, देन दैट इज व्हाई दिस फोर्स इज कॉल्ड सत्याग्रह, एंड द सोल इज इन्फॉर्म्ड विद द नॉलेज एंड इट बर्न्स द फ्लेम ऑफ लव, नॉन वायलेंस इज द सुप्रीम धर्म। ठीक है, सो दैट इज इट कॉल्स अबाउट इट, इट एक्चुअली कॉल्स फॉर द एक्टिव रेजिस्टेंस। ये आपको याद रखना है, ये एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो कि ब्लॉक में दे रखी है, एनसीईआरटी में भी दे रखी है, बट कई बच्चे जो है इसको स्किप कर जाते हैं और स्किप करने से जो है वो क्वेश्चन को भूल जाते हैं या फिर क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाते। तो दैट इज द रीजन ऑफ राइटिंग दिस एडिशनल इन्फॉर्मेशन। ऑलराइट, देन क्वेश्चन नंबर 9, विच ऑफ द फॉलोइंग विद रिस्पेक्ट टू रॉलेट एक्ट इज ट्रू। तो रॉलेट एक्ट हमने पढ़ा है अपनी सीरीज में एनटीएससी स्पेशल सेशन में, तो इनमें से रॉलेट एक्ट में मतलब रॉलेट एक्ट के हिसाब से क्या सत्य है, क्या सही है? दिस एक्ट हैड बीन हरिडली पास थ्रू द प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल। अब यहां पर आपको जो कैची वर्ड्स हैं वो क्या दिख रहे हैं, कैची वर्ड्स क्या है इसमें से? देखिए कैची वर्ड्स तो यही मुझे दिख रहा है, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल। अब देखिए प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल का इतना इंपॉर्टेंस था नहीं, ठीक है, प्रोविंशियल की जगह मैं यहां पर लिख देता हूं इंपीरियल, दैट इज द इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल। ओके, सो दिस इज व्हाट यू हैव टू रिमेंबर। सो दिस एक्ट वॉज हरिडली पास बाय द इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल, दैट इज ILC, इसको याद रखना, ठीक है। It gave the government enormous powers to repress political activities and allowed detention of political prisoners without trial for 1 year. देखिए वैसे तो ये स्टेटमेंट सही है,
ये स्टेटमेंट सही है लॉजिकली देखा जाए, मगर इसमें एक फैक्ट गलत लिख रखा है और एनटीएससी ऐसे ही घुमाता है, ऐसे ही आपके कान पकड़ के मरोड़ देगा। वन ईयर नहीं था, ये था टू ईयर। कितना? टू ईयर। ठीक है, तो कौन सा इसमें से सही है? बोथ आर इनकरेक्ट, दोनों सही नहीं है। ऑलराइट, अमित चौहान नो, एक्चुअली वैसे तो तुमने ठीक पढ़ा है, मगर आंसर इसका डी होगा, क्योंकि वन ईयर नहीं था, वो टू ईयर था, दो साल के लिए। ठीक है, इतना बस याद रखना है। यही क्वेश्चन ऐसे ही आप लोग जो हो ना एनटीएससी में, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं स्टेज टू में खासकर, और बच्चे यही कंफ्यूज हो जाते हैं। बट हार्डली मैटर्स, आप बहुत अच्छा अटेम्प्ट कर रहे हैं। आई एम रियली प्राउड ऑफ यू, रियली ग्लैड टू सी यू हियर। क्वेश्चन नंबर 10, व्हाट वर द इफेक्ट्स ऑफ रॉलेट एक्ट ऑफ 1919? रॉलेट एक्ट का इफेक्ट क्या था जो 1919? अब देखिए यहां पर एक और क्वेश्चन बन जाता है स्टेज वन के लिए। रॉलेट एक्ट कौन से ईयर में इंट्रोड्यूस हुआ? रॉलेट एक्ट 1919 में इंट्रोड्यूस हुआ। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। रैलीज वर ऑर्गेनाइज्ड इन वेरियस सिटीज। ठीक है, वर्कर्स वेंट ऑन स्ट्राइक इन रेलवे वर्कशॉप्स एंड लोकल लीडर्स वर पिक्ड अप फ्रॉम ऑल पार्ट्स ऑफ इंडिया एंड महात्मा गांधी वॉज बेयर्ड फ्रॉम एंटरिंग दिल्ली। सो महात्मा गांधी वॉज एक्चुअली बार्ड फ्रॉम एंटरिंग दिल्ली। ठीक है, तो आपको बताना है इसमें से कौन सा सही है, मतलब क्या इफेक्ट हुआ था। तो देखिए, एक तो आप यहां से पहचान सकते हैं, लोकल लीडर्स वर पिक्ड अप फ्रॉम ऑल पार्ट्स ऑफ इंडिया, ये तो बिल्कुल ही गलत है। ऑल पार्ट्स ऑफ इंडिया नहीं होगा, अमृतसर बेसिकली, अमृतसर। ठीक है, अमृतसर आपको याद रखना है। तो ऑप्शन बी एलिमिनेट कर सकते हैं, ऑप्शन बी एलिमिनेट कर सकते हैं, तो थ्री तो आएगा ही नहीं। रैलीज वर ऑर्गेनाइज्ड इन वेरियस सिटीज, ठीक है, या फिर ये भी सही है। एंड वर्कर्स वेंट ऑन स्ट्राइक इन रेलवे वर्कशॉप्स, ठीक है, वर्कर्स वेंट ऑन स्ट्राइक इन रेलवे वर्कशॉप्स, सो दैट इज द करेक्ट आंसर इज 1 and 2। ओके, ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर, तो इस चीज का आपको ध्यान में रखना है। नाउ, सत्याग्रह सभा वॉज फाउंडेड बाय महात्मा गांधी अगेंस्ट विच ऑफ द फॉलोइंग एक्ट्स? अब इनमें से ऐसा कौन सा एक्ट था जिसके रिस्पेक्ट में महात्मा गांधी जी ने सत्याग्रह सभा को फॉर्म किया? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, रॉलेट एक्ट ऑफ 1919, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट ऑफ 1923, या फिर द इंडियन काउंसिल्स एक्ट ऑफ 1909? अब इनमें से कौन सा एक्ट था, ये आपको ध्यान रखना है बिल्कुल। ठीक है, देखिए हमें पता है कि सत्याग्रह सभा कब फॉर्म हुआ था और क्यों फॉर्म हुआ था। इसका सीधा साधा जवाब है रॉलेट एक्ट ऑफ 1919, रॉलेट एक्ट ऑफ 1919। ठीक है, क्लियर है, ये फैक्चुअल क्वेश्चन है और डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तो इस सभा के जो मेंबर्स थे उन्होंने प्लेज लिया था कि हम ब्रिटिशर्स का बिल्कुल भी साथ नहीं देंगे, उनको डिसओबे करेंगे। ठीक है, उनका बिल्कुल भी साथ नहीं देंगे। सो रॉलेट एक्ट ऑफ 1919। अब आ जाते हैं आगे। व्हाट वाज द ऑब्जेक्ट लेड डाउन बाय जनरल डायर फॉर द जलियांवाला बाग मैसेकर? जब जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ तो जनरल डायर जो कि रिस्पॉन्सिबल था फॉर द किलिंग ऑफ सिविलियंस, उसने क्या ऑब्जेक्ट लेड डाउन किया था? उसका ऑब्जेक्ट एक तो ये था, टू प्रोड्यूस अ मॉरल इफेक्ट, ताकि लोगों को समझ में आए कि अगर कुछ आपके स्टेट में गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शन लगा दी है तो हर नागरिक की, हर सिटीजन की जिम्मेदारी बनती है कि उस एक्ट को
आप रिस्पेक्ट करें. सो जस्ट टू प्रोड्यूस अ मॉरल इफेक्ट, ओके दिस इज ट्रू. टू क्रिएट इन द माइंड्स ऑफ सत्याग्रही अ फीलिंग ऑफ टेरर एंड ऑ, यस. तो वो चाहता था लोगों के मन में एक दहशत पैदा हो, ठीक है. सो दीज वर द टू स्टेटमेंट्स एंड बोथ सी ऑप्शन सी, बोथ वन एंड टू आर द करेक्ट स्टेटमेंट, ओके. देन पीपल एट जलियांवाला बाग गैदर टू प्रोटेस्ट अगेंस्ट द रौलेट एक्ट, अपोज मार्शल लॉ, अटेंड अ बैसाखी फेयर, या फिर हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए, ठीक है. लोगों ने क्यों प्रोटेस्ट किया? देखिए, पहली चीज तो ये थी, लोगों को कुछ पता ही नहीं था कि रौलेट एक्ट जैसी चीज भी कुछ होती है, ठीक है. जब लोगों को यही नहीं पता था कि रौलेट एक्ट कुछ होता है, तो उनको ये भी नहीं पता था कि भैया मार्शल लॉ क्या होगा, है ना. हमें नहीं पता कि रौलेट एक्ट लगा हुआ है, हम तो चले गए, बैसाखी का मेला था और बैसाखी का मेला को अटेंड करने के लिए हम चले गए. तो सीधी सादी बात है, अटेंड अ बैसाखी फेयर, ओके. और हिंदू मुस्लिम यूनिटी से तो अभी तो कुछ लेना देना है ही नहीं, है ना. तो जलियांवाला बाग में लोग क्यों इकट्ठा हुए? टू अटेंड अ बैसाखी फेयर, क्योंकि लोगों को पता भी नहीं था कि एक्चुअली क्या चल रहा है, ओके. देन व्हाट अफेक्ट्स जलियांवाला बाग, सॉरी जलियांवाला बाग के क्या इफेक्ट्स हुए, जलियांवाला बाग के क्या इफेक्ट्स हुए, ओके. देखिए, देयर वाज स्ट्राइक्स क्लैशेस विद द पुलिस एंड द अटैक्स ऑन गवर्नमेंट बिल्डिंग्स. ऑफ कोर्स ये तो इफेक्ट था ही, ठीक है. इसको हम सही कर देते हैं, वन एंड टू. देखिए, ऑप्शन ए में वन नहीं है, ऑप्शन बी में वन नहीं है, सिंपली हटा सकते हैं इसको, सिंपली आप हटा सकते हैं, ठीक है. देन सत्याग्रही वर फोर्स टू रब देयर नोजेस ऑन द ग्राउंड क्रॉल. अमित चौहान सेज ऑप्शन सी, वन एंड टू, ओके. लेट्स सी अमित चौहान, लेट्स सी, देखते हैं. सत्याग्रही वर फोर्स टू रब देयर नोजेस ऑन द ग्राउंड क्रॉल ऑन द स्ट्रीट्स एंड डू सलाम टू ऑल साहेब्स. एब्सोल्युटली करेक्ट, ये उनसे करवाया गया था, ये एनसीईआरटी की स्टेटमेंट है, साफ साफ. पीपल वर फ्लॉज्ड एंड विलेजेस, फ्लॉज्ड मीन्स दे वर बीटन, लोगों को बहुत बुरी तरीके से मारा गया. अराउंड गुजरांवाला इन पंजाब, नाउ इन पाकिस्तान, आई मीन द विलेजेस वर बॉम्ब्ड. सो दिस इज ऑल्सो द ट्रू स्टेटमेंट. सो दैट मीन्स वन टू एंड थ्री, ऑल ऑफ द अबव. दिस वॉज आंसर ऑफ 13 क्वेश्चन, ओके. जस्ट अ सेकेंड. All right. Yes. You okay? I'm really sorry. You are absolutely correct, Mr. Amit Chauhan. You are fantastic. और मुझे उम्मीद है कि आप बहुत बड़े अफसर बनेंगे एक दिन, और जल्दी से कोई एक अच्छा एग्जाम क्रैक करेंगे आप, ठीक है. चलिए, yes, absolutely correct. Attend a Baisakhi fair. Then, ठीक है, ये वाला समझ में आ गया. All of the above इसका आंसर है. एडिशनल इन्फॉर्मेशन के तौर पे मैं आपको बता देता हूँ. द गवर्नमेंट वाज डिटरमाइंड टू सप्रेस द मास एजिटेशन एंड रिपीटेडली लाठी चार्ज एंड फायर्ड अपॉन अननॉर्म्ड डेमोंस्ट्रेटर्स एट बॉम्बे, अहमदाबाद, कलकत्ता, दिल्ली एंड अदर सिटीज. तो पहली स्टेटमेंट में आप देख सकते हो, ठीक है, ये देखिए, देयर वाज स्ट्राइक्स क्लैशेस विद द पुलिस एंड गवर्नमेंट एंड ऑल, ठीक है. एक मिनट, हाँ, ऑलराइट. बॉम्बे, अहमदाबाद, कैलकटा, दिल्ली एंड अदर सिटीज. सो देर वॉज स्ट्राइक अगेंस्ट दिस एक्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल, गांधी जी गेव अ कॉल फॉर हड़ताल ऑन 6 अप्रैल 1919, बट जलियांवाला बाग उसके बाद में हुआ था, ठीक है. यू कैन राइट इन द कमेंट सेक्शन कब हुआ था जलियांवाला बाग, ठीक है. वैसे तो ये आप सामने देख सकते हैं, 13 अप्रैल 1919. नाउ द पीपल रिस्पॉन्डेड विद अनप्रेसिडेंटेड एंथुसियाज्म. The government decided to meet the popular protest with repression, particularly in Punjab. तो यानी कि लोगों ने गांधी जी का जो पाथ था उसको फॉलो करने का तय कर लिया, और लोगों ने सोचा कि अब तो बस हमारे अंदर अब इतना जोश है कि हम बिल्कुल भी रुकने नहीं वाले. उनके अंदर एक बहुत उत्साह था, तो गवर्नमेंट ने उस उत्साह को सप्रेस करने के लिए
उसको रोकने के लिए पर्टिकुलरली पंजाब में ये एक्ट की घोषणा कर दी। एन आर्म बट लार्ज क्राउड एट गैदर 13 अप्रैल 1919, जैसा कि आपको पता है। और वो गैदर क्यों हुए थे? बैसाखी का मेला बेचारे अटेंड करने के लिए हुए थे, और कुछ लोग तो इसलिए भी बाहर निकल के आए थे क्योंकि उनके जो लीडर थे, जो उनके प्रतिनिधित्व थे, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू एंड डॉक्टर सत्यपाल, ठीक है, जो उनके लीडर थे, उनको अरेस्ट कर लिया था, उनको बेवजह गवर्नमेंट ने अरेस्ट कर लिया था, ठीक है। और इस अरेस्ट के खिलाफ लोगों ने आवाज उठाई, लोगों ने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट आवाज उठाई कि आपने हमारे लीडर्स नेमली सैफुद्दीन किचलू एंड डॉक्टर सत्यपाल, दोनों डॉक्टर थे, आपने इनको अरेस्ट किया तो ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और इन दोनों बेचारों ने किया क्या था? इन दोनों ने सिर्फ रौलेट एक्ट के खिलाफ आवाज उठाई थी, बस इनका इतना ही कसूर था और कुछ नहीं था। तो जनरल डायर, जो कि एक मिलिट्री कमांडर था अमृतसर में, आप जानते ही हैं उसने कितना बुरा हाल किया लोगों का अमृतसर में जो हुआ था। और जलियांवाला बाग वॉज अ लार्ज ओपन स्पेस विच वॉज इनक्लोज ऑन 3 sides बाय बिल्डिंग्स एंड इट हैड ओनली 1 exit। तो प्रॉब्लम कहाँ आ गई? इट हैड ओनली 1 exit, ऑलराइट, एंड दिस 1 exit वॉज एक्चुअली क्लोज्ड, ओके। सो ही फायर्ड अपॉन द पीपल एंड मैनी मैनी पीपल डाइड इन दिस ग्रूसम एक्ट। सो वी शैल मूव फर्दर फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 15। व्हाट वर द लिमिटेशंस ऑफ रौलेट एक्ट? अब रौलेट एक्ट का लिमिटेशन क्या है, ठीक है? इट वॉज स्टिल लिमिटेड मोस्टली टू रूरल एरियाज। चलो देखते हैं। महात्मा गांधी वॉन्टेड टू सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट इन अ नॉन वायलेंट वे। देखिये, ये तो एकदम ही सही है, सेकेंड तो सही है, ठीक है। जब सेकेंड सही है तो ये हम हटा सकते हैं और ये वाला हम हटा सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास अब 50-50 आंसर बच गए हैं, 50% हमारे पास आंसर रह गया। इट वॉज स्टिल लिमिटेड मोस्टली टू रूरल एरियाज। रूरल एरियाज तक तो अभी बात पहुंची ही नहीं थी, रूरल एरियाज तक तो बात पहुंची ही नहीं थी, सिटीज एंड टाउन्स। सिंपल सा अगर मैं इसमें लिखूं, सिटीज एंड टाउन्स, तो बेटा रूरल एरिया तक तो बात पहुंची ही नहीं थी अभी तक। इट वॉज एक्चुअली लिमिटेड टू सिटीज एंड टाउन्स एंड गांधी जी वॉन्टेड टू स्प्रेड दिस मूवमेंट ऑन अ वेरी लार्ज स्केल। सो दिस वॉज द लिमिटेशन ऑफ रौलेट सत्याग्रह, ठीक है। सो रौलेट सत्याग्रह, क्वेश्चन नंबर 15 इज क्लियर। आप नाउ यू आर लेफ्ट विद दी, सो सेकंड इज गॉन, ओके, या आई मीन सॉरी, फर्स्ट इज गॉन, ऑलराइट। सो यू आर लेफ्ट विद द ऑप्शन सेकंड, दैट इज बी, ऑलराइट। महात्मा गांधी वांटेड टू सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट इन अ नॉन वायलेंट वे, ओके, या। देन क्वेश्चन नंबर 16, द खिलाफत मूवमेंट रेफर्स टू इनजस्टिस डन टू टर्किश, Started by Ali brothers, started to restore caliphate, and the IMC supported this movement. देखिए, साफ सीधी बात यह है, जहां भी टर्की का नाम आया वहां से आपको अंदाजा लगा लेना, ठीक है, अगर आपने पढ़ रखा है तो, क्योंकि मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई है, इस पर 4 videos हैं, अगर आप देखेंगे वो videos NTSC के हिसाब से तो बहुत आपके लिए फायदा रहेगा। अली ब्रदर्स थे, शौकत अली और मोहम्मद अली, आपको पता ही है, अली ब्रदर्स भी थे उसमें, तो 1 and 2 तो आएगा ही आएगा। अब इसमें 2 नहीं आ रहा, इसमें भी 2 नहीं आ रहा, हटा दो, ठीक है, इसमें 1 नहीं आ रहा, इसको भी हटा दो। तो सिंपल सी बात है, अगर आपको ये दो पता है तो आंख बंद करके आप ऑप्शन डी को मार्क कर सकते हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। कैलिफेट को रिस्टोर करना चाहते थे और इंडियन नेशनल कांग्रेस ने भी इस मूवमेंट को सपोर्ट किया, ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है। देखिए, अगर आपको इनमें से अगर कोई भी 2 statements पता है तो आप इजीली आंसर दे सकते हैं, ठीक है। सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी, ओके। क्वेश्चन नंबर 16, नाउ इन विच ईयर एंड वेयर डिड द खिलाफत कमेटी फॉर्म्ड इन? खिलाफत कमेटी कौन से ईयर में और कहां पर फॉर्म की गई?
देखिए बहुत ही सिंपल सा इसका जवाब है, ठीक है, बॉम्बे सेशन इन मार्च 1919, 1920 से हमें कुछ लेना देना है नहीं, तो ऑप्शन ऐसे इजीली एलिमिनेट हो जाते हैं। हाँ, कैलकटा और बॉम्बे में आपको कभी कभार कंफ्यूजन हो सकती है, ठीक है, खिलाफत कमेटी, मगर जो फॉर्म हुई थी ये हुई थी बॉम्बे इन मार्च 1919, ये आपको याद रखना है, मार्च में, ठीक है, 1919 में इसको फॉर्म किया गया था बॉम्बे में, मुंबई, जो आज के टाइम पे उसको हम मुंबई बोलते हैं, मगर अर्स्टवाइल इट इज नोन एज बॉम्बे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18, नाउ दिस इज आल्सो अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, इन विच सेशन ऑफ द कांग्रेस इन सितंबर 1920 महात्मा गांधी कन्विंस्ड अदर लीडर्स ऑफ द नीड टू स्टार्ट अ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट इन सपोर्ट ऑफ खिलाफत एज वेल एज फॉर स्वराज। तो महात्मा गांधी जी ने, ठीक है, कांग्रेस के कौन से सेशन में, जो 1920 में होता सितंबर में, कांग्रेस के लीडर्स को कन्विंस किया था कि नॉन कोऑपरेशन और खिलाफत के रिस्पेक्ट में हमें लड़ाई करनी है, हमें सपोर्ट करना है एक्चुअली, ठीक है, हमें आपका कोऑपरेशन चाहिए। तो नन अदर देन, ये सिंपल सा इसका जवाब है, दैट इज कैलकटा सेशन, ठीक है, कैलकटा सेशन। तो बॉम्बे सेशन वाला क्या था, बॉम्बे सेशन वाला था खिलाफत कमेटी, और कैलकटा सेशन से अगर आप याद रखेंगे तो कैलकटा सेशन में क्या हुआ था, कैलकटा सेशन में कोऑपरेशन की मतलब सपोर्ट की बात रखी, ठीक है, सपोर्ट की बात रखी कि हम लोग नॉन कोऑपरेशन स्टार्ट करने वाले हैं खिलाफत के कॉज के लिए, ओके, खिलाफत के कॉज के लिए और स्वराज के लिए भी, किस किस कॉज के लिए हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, खिलाफत के कॉज के लिए और स्वराज के कॉज के लिए हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, ओके, सो दिस वॉज द करेक्ट आंसर, दैट इज कैलकटा सेशन, ऑप्शन नंबर ए। नाउ एडिशनल इन्फॉर्मेशन अगर मैं आपको बताऊं, देखिए टर्की ने जर्मनी के साथ अलाइन किया हुआ था, ओके, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जर्मनी के साथ वो अलाइन था, वो जर्मनी के साथ रह करके लड़ रहा था ब्रिटिशर्स के खिलाफ, और ब्रिटिशर्स जो थी वो अलाइड पावर्स में थी, ठीक है, आपको पता है अलाइड में कौन कौन थे, अगर आपको नहीं पता सो यू मस्ट नो कि अलाइड में कौन कौन से थे, आई वुड रियली अप्रिशिएट इफ यू राइट डाउन इन द कमेंट सेक्शन, प्लीज राइट इट डाउन इन द कमेंट सेक्शन, अलाइड पावर्स में कौन कौन से थे, एक मैं आपको हिंट दे रहा हूँ, यूएसए के साथ और भी थे, तो प्लीज आपको ये कमेंट करके बताना है कौन कौन से थे यूएसए के साथ, ऑलराइट, ब्रिटेन और यूएसए तो आपको पता चल ही गया, और कौन से थे अलाइड में, देन मुस्लिम्स वर क्रिटिकल ऑफ ब्रिटिश एंड देयर अलाइज ट्रीटमेंट ऑफ द टर्किश ऑटोमन एम्पायर, सो देवर क्रिटिकल ऑफ ऑटोमन एम्पायर, देवर क्रिटिकल ऑफ द मुस्लिम एम्पायर, ऑलराइट, सॉरी, मुस्लिम्स वर क्रिटिकल ऑफ ब्रिटिश, सो एक्चुअली द Britishers were very much, you know, they were against the Turkish Empire, Ottoman Empire, which was ruled by the Muslim Empire. Now the Muslim also regarded the Sultan of Turkey as Caliph, that is the religious head of all the Muslim community. So they strongly felt that his position over the Muslim religious places should not be undermined. ठीक है, यानी कि उनको अगर हटाया तो हमार को बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा, हमारा जो लीडर है हम उसको सुप्रीम अथॉरिटी मानते हैं और सारे के सारे मुस्लिम सेक्स जो है उस लीडर को हम एक सुप्रीम अथॉरिटी मानते हैं, तो अगर उस अथॉरिटी के साथ कुछ भी छेड़खानी की गई तो फिर ये अच्छा नहीं होगा, तो उनको ये डर था एक्चुअली, ठीक है, एंड अंडर द लीडरशिप ऑफ अली ब्रदर्स, यानी कि मोहम्मद अली और शौकत अली, जो कि मैंने अभी नाम लिया था, और मौलाना आजाद भी थे, हकीम अजमल खान भी थे, हसरत मुहानी भी थे, ठीक है, ये बस आप पढ़ लीजिएगा, कभी कभार शायद एनटीएससी में सेज टू में तो जरूर पूछ सकते हैं, ठीक है, तो खिलाफत एग्रिटेशन हुआ, खिलाफत कमेटी जो फॉर्म की गई आपको पता है, ठीक है, देन ऑल इंडिया खिलाफत कॉन्फ्रेंस की एस्टैब्लिशमेंट हुई, ठीक है, नवंबर 1919 में, जो कि दिल्ली में हुई, और इट डिसाइडेड टू विड्रॉ ऑल गवर्नमेंट कोऑपरेशन इफ द गवर्नमेंट डिड नॉट मीट इट्स डिमांड, यानी कि गवर्नमेंट का हम बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करेंगे अगर गवर्नमेंट ने हमारी डिमांड्स, हमारी मांगे पूरी नहीं की तो। सो महात्मा गांधी सॉ द खिलाफत एग्रीगेशन एज एन अपॉर्चुनिटी टू यूनाइट हिंदू एंड मुस्लिम,
यानी कि भैया 100 सालों में, तो अब ये अब जाकर के ये पॉसिबल हो पाएगा कि हिंदू मुस्लिम को मैं एक कर सकूं, तो इससे अच्छा मौका तो मुझे नहीं मिलेगा। और मुस्लिम लीग ने भी पूरा सपोर्ट दिया INC को, इंडियन नेशनल कांग्रेस को पूरा सपोर्ट दिया कि चलो करते हैं, इनके खिलाफ जंग छेड़ते हैं। तो गांधी जी डिक्लेयर दैट द खिलाफत क्वेश्चन वो शैडोड द कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म्स एंड जलियांवाला बाग मसाकर एंड अनाउंस दैट ही वुड लीड soon lead a non-cooperation movement if the terms of peace with Turkey did not satisfy the Indian Muslim। तो महात्मा गांधी जी पूरे अपने स्टैंड पे एकदम अड़े हुए थे कि अगर ब्रिटिशर्स ने कुछ भी खिलवाड़ की खिलाफत मूवमेंट को लेकर, एक्चुअली खलीफा की पोजीशन को लेकर, ठीक है, टर्की में जो भी उन्होंने किसी भी चीज़ के साथ मुस्लिम कम्युनिटी के साथ छेड़खानी की, तो मैं एक्चुअली स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। देन द अली ब्रदर्स मौलाना और शौकत अली, ठीक है, मौलाना आजाद हकीम, ये सब थे, ठीक है, दे वर द लीडर्स ऑफ द खिलाफत मूवमेंट एंड महात्मा गांधी लेटर ऑल्सो बिकेम वन ऑफ द लीडर्स ऑफ द खिलाफत मूवमेंट इन इंडिया बाई स्ट्रांगली एडवोकेटिंग द खिलाफत इशू। तो खिलाफत इशू एक्चुअली पुटअप करने का एक सबसे बड़ा रीजन महात्मा गांधी जी के पास ये था कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी, और इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी महात्मा गांधी जी के पास थी ही नहीं। तो वो बोलते कि 100 साल में भी ऐसा नहीं हो सकता, जो कि मैं अगर अब ऐसा हो गया, हिंदू मुस्लिम एक हुए, तो स्वराज बहुत जल्दी हमारे देश में आ जाएगा। सो दिस वॉज द मेन पर्सपेक्टिव खिलाफत एजिटेशन। सो आई होप यू ऑल मस्ट हैव अंडरस्टूड द क्वेश्चंस वेरी मच क्लियरली। सो प्लीज डू सब्सक्राइब टू आवर चैनल दैट इज बेथ साइंस फाउंडेशन एंड ऑल्सो हिट द बेल आइकन फॉर द रेगुलर अपडेट्स। तो कल हम पार्ट टू डिस्कस करेंगे विद रिस्पेक्ट टू नेशनलिज्म इन इंडिया ओनली, ओके। सो वेद साइंस फाउंडेशन को आप सब्सक्राइब कीजिए, और हमारे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। उस पर हम डेली मटेरियल्स भेजते रहते हैं, PDF भेजते रहते हैं, तो आपको बहुत आसानी होगी अगर आप वहाँ से देख लेंगे तो। ऑलराइट, सो विद दिस आई टेक यू लीव, थैंक यू एंड हैव अ वेरी वंडरफुल डे, गुड नाइट एंड स्टे होम, स्टे सेफ।